अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, यहाँ मैं बना रही हूँ एक बहुत ज़बरदस्त ऑयल जो कि बच्चों के लिए बहुत अच्छा है सर्दियों में। यहाँ मैंने 1 कप मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल लिया है। उसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ हींग। हींग आप किसी भी पंसार की दुकान से ले सकते हैं। हींग ऐड करने के बाद हम इसको 2 मिनट तक पकाएँगे। उसके बाद मैं ऐड करूँगी इसमें 1 टीस्पून अजवाइन। अजवाइन हम जब तक पकाएँगे जब तक हमारी अजवाइन मुकम्मल तौर पे जल नहीं जाएगी। फिर इसको ठंडा करके किसी बॉटल में निकाल लें। ये बहुत अच्छा है बच्चों के लिए। ये बच्चों को आप नहाने से पहले जो है सीने पे लगाएँ, उनकी कमर पे लगाएँ, पाँव के नीचे तलवों पे लगाएँ। इससे ना बच्चों का सीना जकड़ेगा, ना उनको नज़ला खाँसी होगा और अगर सीना जकड़ा हुआ भी होगा तो इससे बिल्कुल साफ़ हो जाता है। ये बहुत अच्छा है बच्चों के लिए।